देख सकते हो दोस्तों, ये जादुई मशीन है। इसमें एक लड़का 500 का नोट गिरता है, उसमें से 1000 का लौट के आ जाता है और ये बहुत ज्यादा खुश होकर यहाँ से जाने लगते हैं बात करते हुए। फिर इस बंदे के दिमाग में जो कौन सा आइडिया सोचता है, ये अपने घर से सारे पैसे ले आता है, एक एक करके सारे रुपये उसमें गिरने लगता है। इस लड़के के साथ ऐसा हो गया, आप उसे देख के हैरान हो जाओगे। उससे पहले जो अपनी माँ से प्यार करता है, वीडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब वही करे जो अपनी माँ से बहुत ज्यादा प्यार करता है। फिर इसमें से रुपया नहीं करते, इसे गुस्सा आ जाता है, ये सारी मशीन को तोड़ कर देता है। इस बंदे के तो होश उड़ जाते हैं, बिल्कुल देख सकते